हाय फ्रेंड, ये अपना स्कॉर्पियो S5 है। इसके अंदर प्रॉब्लम है कि रीजनेशन मारने के बाद बार बार उसका शूट मार्क्स हाई हो जा रहा है, बार बार रीजनेशन मांग रही है गाड़ी। अब इसमें फॉल्ट हम चेक किए कि इसका जो है डोजर जो होता है ना, ये डोजर पूरा पूरा चौक है, ये अंदर पूरा पूरा चौक है। अब इसको हम साफ करते हैं। बैटरी वाला ढीला है, इसको टाइट हो गया। मारे वैसल मारे। अब इसको साफ करने के लिए इसी कंडीशन पर गाड़ी को स्टार्ट करना पड़ता है। सेल्फ मारिए, स्टार्ट हो गई गाड़ी। गाड़ी स्टार्ट कंडीशन में इसको छोड़ना है। ये अपना बिल्कुल साफ हो गया। इसका टुकड़ा नीचे गिर गया है। ये कंप्लीट। बंद कर दीजिए गाड़ी को। ये अंदर अपना क्लीन है। ये डोजर का जो मुंह है, ये भी अपना पूरा डस्ट पकड़ लिया है यूरिया स्प्रे करके। अब इसको भी साफ कर दीजिए। अब इसको अच्छा तरह से हम सफाई कर दे रहे हैं। इसको पानी से हल्का सा ऐसे ऐसे सफाई करने से ये पूरा साफ हो जाता है। अब इसको मुंह दिखाइए पास में लेकर। पूरा क्लीन हो गया है और ये भी क्लीन है। चलिए अब इसको हम चेक करते हैं ये अपना स्प्रे कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आइए यहाँ पर। अब भैया इसको इग्निशन ऑन करते हैं। ये लॉन्च का डिवाइस लगा हुआ है, इसको पकड़िए। ये अपना स्कॉर्पियो BS6 है। रेड फॉल्ट कोड। इसमें भी आ रहा है DAF डोजिंग मॉड्यूल शॉर्ट टू सर्किट। HFM सेंसर खुला हुआ है, बूस्ट प्रेशर भी खुला हुआ है। DAF डोजिंग वाल्व ब्लॉकेड। ये अपना टेस्ट पेंडिंग में है। हम दिखाएं कि अपना डोजिंग वाल्व फुली चौक था, इसीलिए अपना ब्लॉकेट का फॉल्ट आ रहा था।
वेट ऑफ शूट मार्क 16 ग्राम है। इसमें 16 ग्राम से कोई दिक्कत नहीं है। इसमें चल गए हैं अपना रूटिंग में चल गए हैं, एशिया रूटिंग। इसमें अपना बैटरी वोल्टेज है, टैंक लेवल है, टैंक के टेम्परेचर शो कर रहा है। कैटलेटिक टेम्परेचर ज़्यादा ये अपना कैटलेटिक टेम्परेचर 80 डिग्री से कम होना चाहिए। ये 101 डिग्री है। कम होगा तभी होगा। ये 80 डिग्री के नीचे रहेगा तब इसमें प्रिपरेशन टेस्ट मारा जाएगा। कोई भी टेस्ट पास होगा 80 डिग्री से नीचे रहेगा तब। बोलिए तो ये अपना रूटिंग में ये 80 से नीचे टेम्परेचर इसका हो गया डाउन। ये अपना खुलेगा। इसमें फर्स्ट फीलिंग आ गया। अब अपना प्रिपरेशन टेस्ट ओके। यहाँ पर रूटिंग रनिंग है। यहाँ पे स्प्रे कर रहा है। उठा के रखो, ये अपना मशीन में रनिंग हो रहा है। उठा के ऊपर रखो। ये अपना रूटिंग सक्सेसफुल कंप्लीट हो गया, नो फॉल्ट। अब इसको एग्जिट हो जाए। अब इसको फिटिंग कर दिया जा रहा है। इसके बाद गाड़ी को ओरिजिनेशन। ये अपना इंजन कंपार्टमेंट सिस्टम का सब फिटिंग हो गया कंप्लीट। एयर फिल्टर सब फिटिंग हो गया। ये सब पूरा कंप्लीट हो गया, सब किया गया। अब इसको बैटरी एक टर्मिनेट, ये वाला ढीला है, इसको टाइट कीजिए। ये कंप्लीट हो गया इंजन का सिस्टम। इधर ये कंप्लीट फिटिंग हो गया। अब इसको इग्निशन ऑन किए। DPF एरर नो स्टार्ट 750 किलोमीटर, कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें जा रहे हैं, इसमें क्या प्रॉब्लम है। ये अपना पसीन BS6 समझाइए डायरेक्ट। MD1 का अपना ECM लगा हुआ है। BS6 गाड़ी है महिंद्रा का। रेड फॉल्ट कोड SCR इन्वेस्टमेंट स्टार्ट इन्फो 1 का फॉल्ट है, 2 का है। ये अपना बूस्ट एयर टेम्परेचर सेंसर का है, SCR 2 का। पहले फॉल्ट क्लियर कीजिए। ये सब फॉल्ट है अपना SCR 1 का है, ये अपना 2 का है, ये 3 ये भी 2 का है। ये अपना फॉल्ट है कि गाड़ी अपना रनिंग करने पर ये अपना फॉल्ट ऑटोमेटिक चली जाती है। ये वाला फॉल्ट है। अब गाड़ी को हम रनिंग करके देखते हैं।
अपना गाड़ी स्टार्ट है। यूरिया रीजनरेशन की लाइट भी है, ऊपर दिख रहा है नो स्टार्ट 750 किलोमीटर के बाद। ये सब अपना फॉल्ट कोड है। अब गाड़ी को हम चला कर देखते हैं ये अपना फॉल्ट क्लियर होता है कि नहीं होता है। ये अपना गाड़ी रनिंग में है। चार से 5 किलोमीटर चलाने के बाद ये अपना लाइट ऑटोमेटिक चली जाएगी। कुछ कंडीशन में लाइट नहीं जाता है कुछ गाड़ी में, उसके लिए दूसरा काम करना पड़ता है। इसमें समथिंग चली जाना चाहिएगा लाइट का। ये हमारे गाड़ी कम से कम 8 से 10 किलोमीटर चला है, इसमें अपना लाइट चली गई। अपना लाइट चला गया है, अपना फ्रंट कोड सब हीलेड हो गया। ये सब पूरा फोल्ड अपना हीलेड हो गया, हीलेड हो गया, फोल्ड क्लियर भी हो जाएगा। गाड़ी स्टार्ट है। डिस्प्ले अपना नॉर्मल हो गया। वर्क डन।